दोस्तों, सुनकर दंग रह जाओगे कि अपने घर पर गुलाब उगाना कितना आसान है। सबसे पहले तो एक अच्छी सी गुलाब की कटिंग ले लो। फिर इसे ऐसी जगह लगाओ जहां खूब धूप आती हो। मिट्टी को अच्छे से तैयार करो और उसमें गोबर की खाद या कोई ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर मिला दो। पानी रेगुलर देते रहो, लेकिन ध्यान रहे कि जड़ें गल न जाएं। और हाँ, कभी कभी कीड़े मकोड़ों से बचाने के लिए पेस्टिसाइड का छिड़काव भी करते रहना। बस इतना ही। तो गार्डनिंग के शौकीनों, तैयार हो जाओ अपने बगीचे को गुलाबों से महकाने के लिए। ये नीड की के पचब